तो नथिंग ने अपना दूसरा फोन लॉन्च कर दिया है, वो भी 45,000 रुपीज में। ऐसी 5 चीजें बताता हूँ जो कि आपको जान लेनी चाहिए इसे बाय करने से पहले। तो सबसे पहले डिजाइन ऑलमोस्ट सेम है, बस बैक थोड़ी हल्की करी है जिसकी वजह से अंदर का माल मसाला थोड़ा बेहतर दिखता है। 1 mm पतला करा है फोन, और जो ग्लास है ना साइड का वो थोड़ा सा कर्व करा है जिससे ग्रिप बेहतर बनती है फोन की। और बैक में जो इतनी सारी दिवाली वाली लाइट लगा के दिया ना, इसमें अब आपको कट्स मिलते हैं, और जो कर्व वाली ग्लिफ लाइट है ना ये आपके जोमेटो और उबर के स्टेटस को बताएगी। और ये जो ऊपर वाली ग्लिफ लाइट है ना, इसे आप अपनी फेवरेट एप्लीकेशन की नोटिफिकेशन के लिए कस्टमाइज कर सकते हो ताकि आपके फेवरेट पर्सन की नोटिफिकेशन मिस ना हो। और थर्ड है कि भाई ये फोन आता है एक पावरफुल फ्लैगशिप प्रोसेसर के साथ, जो कि हमें फ्लैगशिप फोनों के अंदर देखने के लिए मिलता है 8+ Gen 1। तो इसके अंदर तगड़ी गेमिंग भी